Hello and welcome my dear students of 11th Standard English Medium after a long time on YouTube channel. Okay, we had actually one lecture in between on Zoom app for English. Okay, and we discussed a little bit about the first chapter of your textbook snapshots. The chapter that we are going to discuss obviously in this lecture as well is the summer of a beautiful white horse. Okay, so ye adha चैप्टर जो है वो हमने जूम ऐप पे डिस्कस किया था बट इन दिस वीडियो लेक्चर बिकॉज अगेन वी आर गोइंग टू पोस्ट सम वीडियो लेक्चर ऑन यूट्यूब चैनल सो इन दैट केस आई एम गोइंग टू कवर द होल चैप्टर अगेन इन दिस वीडियो लेक्चर ओके तो जस्ट बाय चांस अगर किसी से छूट गया हो या तो फिर ऑब्वियसली इन वन लेक्चर ओनली इन केस इफ यू वॉन्ट टू स्टडी द एंटायर चैप्टर Okay, this first chapter of your textbook snapshots, then obviously this lecture is going to be very, very helpful to you to understand the story. So, the chapter under discussion is the first one of snapshots, The Summer of the Beautiful White Horse, which has been written by William Selwyn. So, mostly in this lecture, I'm going to do the summarization of this entire chapter. And when I find it necessary to read the content of the textbook, I will read some lines from the textbook as well. Okay, so जब भी discussion चल रहा है इस chapter का, at that time I'm requesting you to keep the textbook in your hand. Okay, तो जरूरत पड़ने पर आप भी textbook में देख सकते हो. तो इतना समझने के बाद हम आइए अब chapter को समझते हैं. So basically this chapter, which has been written by William Selwyn. Is a very simple story of two cousin brothers. Okay, एक का नाम है आराम और दूसरे का नाम जो है वो मुराद है हालांकि दोनों की एज में डिफरेंस है the elder cousin मुराद is 13 years of age and Aram who is also the narrator of this story Aram he is 9 years of age so the story begins with a note that the narrator once was sleeping in his bedroom. Okay, वो एक एक दिन अपने बेडरूम में सो रहे थे और भरी सुबह, right early in the morning in the summer season at 4 o'clock early in the morning, his cousin Murad came to his window, started knocking the window, and summoned him to come outside. वो बाहर आने के लिए बोल रहा था आराम को सुबह 4 बजे आया था वो और खिड़की को खटखटा रहा था सो इनिशियली फॉर आराम इट लुक्ड एज इफ ही वाज सीइंग अ ड्रीम ओके उसको सपना या इमेजिनेशन जैसा लगा इनिशियली तो क्योंकि सुबह के 4 बजे कौन आता है इस तरह से घर पे वो ऐसा सोचने लगे थे बट ऑब्वियसली वाज देयर इट वाज नॉट एन इमेजिनेशन एनीमोर It was the real incident where his cousin was literally seen from inside his house. Okay, so cousin, उसने ये भी देखा कि the cousin Murad was along with a beautiful white horse. उसके साथ एक बहुत अच्छा बढ़िया सा घोड़ा था, white color का. And शायद वो घोड़े को देख के भी narrator सोच रहे थे Ram कि शायद ये imagination या सपना हो सकता है क्योंकि This family who belonged to a Garoglanian community was extremely poor. तो उनके लिए अपने family में किसी के पास घोड़ा होना यानी कि बहुत दूर की बात थी वो. He could never imagine to have a horse in one of the members of a family. तो ऐसा कभी उसने सोचा नहीं था कि और इसमें भी ये 13 साल का लड़का है मुराद. तो उसके पास घोड़ा कहाँ से आया? ये बात मानने के लिए उसका दिमाग तैयार नहीं था. इसलिए उसने शुरुआत में ऐसा माना कि ये एक इमेजिनेशन है और कुछ नहीं है बट ही इवेंचुअली रियलाइज दैट इट वाज नॉट एन इमेजिनेशन हालांकि दोनों लड़के को कोई भी छोटा लड़का होता है तो ऑब्वियसली ये चीज कॉमन फैक्ट है सभी चिल्ड्रन के लिए कि उनको घोड़े पे बैठ के सवारी करना बहुत अच्छा लगता है So while he was trying to you know understand the situation his mind was thinking of On so many other thoughts, कि हम गैरोग्लानियन फैमिली से हैं हालांकि ये जो
कम्युनिटी है उनकी सबसे अच्छी खासियत यह है कि ऑनेस्टी ऑनेस्टी वॉज द फॉरमोस्ट क्वालिटी ऑफ दिस कम्युनिटी एंड इन दैट केस बोथ दीज बॉयज वर एक्सट्रीमली ऑनेस्ट. चाहे कुछ भी हो जाए हमारा ऑनेस्टी जो है वो हमें कभी उसके साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए. ये बात ये लोग बचपन से सीखते आ रहे हैं. ठीक है, तो ऑनेस्टी की उस उनके लिए बहुत वैल्यू है. लेकिन कॉन्ट्रास्टिंग थॉट ये है कि इन केस इफ वी आर ऑनेस्ट देन इट कुडंट हैव बीन पॉसिबल फॉर मुराद टू बाय दिस हॉर्स टू ओन दिस हॉर्स. ओके, या ये घोड़ा उसका तो हो ही नहीं सकता है, वो खरीद के लाया हो वो भी पॉसिबल नहीं है. ओके, तो ऑब्वियसली उसने चोरी किया होगा. लेकिन हम लोग बहुत ऑनेस्ट है और ऑनेस्टी के लिए जाने जाते हैं, इसलिए उसने चोरी किया वो भी मैं मानने को तैयार नहीं हूँ. ऐसे ऐसे विचार उसके दिमाग में चल रहे हैं एंड सामने आकर वो कभी घोड़े की ओर कभी मुराद की ओर ऐसे देखता रहता है. ओके, एंड ही वाज स्टिल ट्राइंग टू फिगर आउट द एक्चुअल सिचुएशन व्हिच वाज हैपनिंग इन फ्रंट ऑफ हिज आईज. ठीक है, तो बहुत ही नेचुरल इंस्टिंक्ट से उसने अपने कजिन को सवाल पूछ लिया कि ये घोड़ा तुमने कहाँ से चुराया. ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन तो वो पूछ ही नहीं सकता था. इट वाज अ काइंड ऑफ आउट ऑफ रियलिटी. ओके, कि ये घोड़ा तुमने कहाँ से खरीदा, ऐसा नहीं पूछ सकता था वो. इसलिए सीधा उसने यही पूछा कि ये घोड़ा तुमने कहाँ से चुराया. ओके, तो इसका जवाब जो है वो मुराद ने सीधा नहीं दिया. ओके, और इसलिए उसने सीधा उसको पूछा कि तुम्हें घोड़े के ऊपर राइड करना है कि नहीं है, तुम्हें राइड करने के लिए मेरे साथ आना है कि नहीं आना है, इतना बताओ. और अगर चलना है मेरे साथ तो फटाफट तैयार हो जाओ. तो ऐसा कैजुअल आंसर दिया, ओरिजिनल क्वेश्चन को टाल दिया मुराद ने. इसलिए इस छोटे लड़के को विश्वास हो गया कि हाँ इसने डेफिनेटली चुराया ही है ये घोड़ा. ठीक है, बट एट द सेम टाइम ही वाज आल्सो वेरी मच ल्यूर्ड वेरी मच अट्रैक्टेड टू दिस हॉर्स. ही वाज आल्सो थिंकिंग अबाउट राइडिंग ऑन दिस हॉर्स. ठीक है, ये घोड़े के ऊपर उसको भी सवारी करने का मन हो रहा था. और जैसे तैसे करके अपने मन को उन्होंने इस तरह से मनाया उसने अरे आपने कि घोड़े को चुराया नहीं है हमने. बेसिकली अगर उसको चोरी करना तभी कह सकते हैं कि अगर इसको किसी के वहां से उठा के अगर हमने सेल कर दिया उसमें से पैसे कमाए तभी हम उसको चोरी कह सकते हैं. अदरवाइज द काइंड ऑफ एन एक्ट ऑफ टेकिंग अ हॉर्स ऑन टेम्पररी पीरियड ऑफ टाइम इन ऑर्डर टू राइड ऑन इट. ठीक है, कुछ समय के लिए अगर घोड़ा किसी का हमने लिया सिर्फ राइड करने के लिए एंजॉय करने के लिए तो उसको हम चोरी नहीं कह सकते. ऐसे करके अपना मन मनाता है छोटा बच्चा जो है. वी नीड टू अंडरस्टैंड ओवर हियर दैट द नरेटर इज अ 9-year-old बॉय. सो द ऑब्वियसली द मेंटल लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग इज एज पैरेलल टू द 9-year-old बॉय. तो उसका थिंकिंग जो है वो यही है कि वो मानने को तैयार नहीं है या तो फिर एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है कि ये हमने चुराया है. हम तो सिर्फ राइड कर रहे हैं, उसके बाद ऑब्वियसली उसका जो ओरिजिनल ओनर है उसके वहां हम इस घोड़े को छोड़ देंगे. ऐसा उसको पता है कि ऑनेस्टी हमारे लिए इतनी ज्यादा वैल्यू करती है कि इस तरह से हम घोड़ा किसी का हम चुरा नहीं सकते. तो वापस इंसिस्ट किया मुराद ने कि तुम आ रहे हो कि नहीं है. तो एराम ने बताया कि लेट मी पुट ऑन सम क्लोथ्स, कुछ कपड़े मुझे नए पहनने दो फिर मैं आता हूँ फटाफट तैयार होके, क्योंकि अभी तक तो वो सो रहा था. सो ऑब्वियसली ही वेंट इनसाइड, फटाफट उसने कपड़े पहन लिए, फटाफट फिर बाहर आए और दोनों लड़के यानी कि बड़ा लड़का जो है मुराद वो आगे बैठा, छोटा लड़का एराम जो है वो पीछे बैठा और इस तरह से राइड करने लगे. और यहाँ पे कुछ जगहों के नाम मेंशन किए गए हैं आपके टेक्स्ट बुक का जो पेज नंबर 3 है वहाँ पे इसका डिस्क्रिप्शन बहुत बढ़िया दिया गया है कि जहां से वो गुजर रहे थे. ओके, घोड़े के साथ वहां पे बीच में वाइन यार्ड्स, ऑर्चर्ड, इरिगेशन डिचेस, कंट्री रोड्स, ये बहुत सारी चीजें उसमें आती थी. एंड इन लेस देन 3 मिनट्स दे वर ऑन ऑलिव एवेन्यू.
ऑलिव एवेन्यू नाम की एक बहुत ही बढ़िया जगह है, ठीक है, वहां तक वो पहुंच गए 3 मिनट के अंदर, जहां पे हॉर्स जो है वो ट्रॉटिंग करने लगा, यानी कि थोड़ा सा दौड़ने लगा स्पीड में, ओके, और बोथ द बॉयज वर एंजॉयिंग दिस राइड वेरी मच बिकॉज द एयर वाज वेरी फ्रेश एंड न्यू, एंड दिस इज ऑब्वियसली द फर्स्ट एक्सपीरियंस स्पेशली फॉर द यंगर बॉय, फर्स्ट एक्सपीरियंस फॉर हिम टू राइड ऑन द हॉर्स एंड दैट टू इन सच ओपन फील्ड्स अर्ली इन द मॉर्निंग विथ फ्रेश एयर. इट वॉज जस्ट लुकिंग एज इफ द ड्रीम वॉज कमिंग ट्रू फॉर बोथ द बॉयज. ठीक है, तो एंजॉय कर रहे थे ये राइड, और बीच में ये भी बता रहे हैं राम कि इन बिटवीन दिस मुराद वाज स्टार्टेड, ही स्टार्टेड सिंगिंग, इन फैक्ट ही वाज स्टार्टेड ग्रंटिंग, ही वाज स्टार्टेड रोरिंग. उसका सिंगिंग, वो उसने गाना शुरू किया लेकिन वो रोरिंग की जगह जैसा लग रहा था. ठीक है, और एक पागल तरह का लड़का है ये, उसको पता है क्योंकि पूरी कम्युनिटी में सब उसको पागल की तरह ही मानते हैं. बहुत ही शरारती लड़का है, हालांकि बहुत सीधा और भोला और ऑनेस्ट भी है साथ में. सो ही मेक्स अस अवेयर ऑफ सम ऑफ हिज द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मुराद, कि किस तरह से पागल लड़का है, और उसके साथ साथ एक लॉजिक भी बताते हैं कि कोई भी फैमिली में ऐसा कोई ना कोई पागल इंसान हर एक जनरेशन में होता ही है. इस जनरेशन में मुराद है, प्रीवियस जनरेशन में उस इसी फैमिली में उनके एक अंकल हुआ करते थे. ठीक है, और अंकल का नाम यहाँ पे ऑब्वियसली बुक में दिया गया है, तो व्हेन इट कम्स आई विल डेफिनेटली टेल यू. तो ये रोरिंग कर रहा था और कुछ नहीं कर रहा था, अंकल का नाम जो है वो खसरो है, तो वो भी प्रीवियस जनरेशन में पागल इंसान थे, हालांकि अभी भी वो जिंदा है, एज द स्टोरी इज बीइंग नरेटेड एट दैट टाइम ही वाज अलाइव, बट ही वाज crazy up to the extent that he was very notorious for his irritating behavior, ठीक है, angry behavior. Instantly वो angry हो जाते थे, instantly वो irritate हो जाते थे, छोटी छोटी बात पे irritate हो जाते थे. ये उसका एक negative point था. ठीक है, तो लोग उसको भी पागल मानते थे, लंबे लंबे घुंघरालू आग वाले, और फिर दाढ़ी मूछ भी रखते थे. इनफैक्ट मूछें उनकी इतनी मोटी हुआ करती थी जैसे पूरी कम्युनिटी में इस एरिया में किसी की भी मूछें नहीं थी. ठीक है, ऐसी मूछें रखते थे. सो उनके पागलपन का एक नमूना जो है वो यहाँ पे दिखाया गया है कि लाइक ये अंकल इतने पागल थे खौसो कि एक बार उनके घर से कुछ ही दूर वो बाल कटवाने के लिए गए, एंड एट दैट टाइम His son, उनका नाम था Arak, वो दौड़ता हुआ आया, and he informed him that that his house, the house was on fire, यानी उनका घर जो है उसमें आग लग गई है. ऐसी बहुत important emergency जैसी चीज है तो वो तो obviously बच्चा बताने को जाएगा ही, लेकिन क्योंकि ये बार बार के पास पैसे बैठे थे, मुझे अपने ठीक करवा रहे थे, इसलिए गुस्से में आके लड़के को ये सुना दिया कि उसके ऊपर ध्यान मत दो, तुम्हें दिखता नहीं मैं अपनी मूछें ठीक करवा रहा हूँ, चले जाओ यहाँ से, ओके, उसके ऊपर मत ध्यान दो. यानी कि आप घर जल जाए तो जल जाए, लेकिन मैं अपनी मूछें ठीक करवाऊंगा, उसकी चिंता मत करो बस. तो ऐसा क्रेजी इंसान था, ओके, यानी कि यही उसके लाइक फेमस वर्ड्स थे. हाँ, फिर बाद में बाबर जो बाबर होता है उसने भी बोला कि लाइक ये बच्चा बता रहा है कि तुम्हारे घर में आग लगी है, तुम्हें नहीं पता चलता है ये कुछ. उसके ऊपर वो बाबर के ऊपर भी वो गुस्सा हो गया कि इन्ना इट इज नो हार्म आई से, ठीक है, उसमें कोई नुकसान नहीं है, उसके ऊपर ध्यान देने की जरूरत नहीं है. ये दो डायलॉग वो हमेशा बोलते हैं कि इसमें किसी का कोई नुकसान नहीं है और तुम्हें उस पर कोई ध्यान देने की जरूरत नहीं है, ऐसा बोल के वो चुप करा देते थे सामने वाले को. So, like, इस तरह से ऐसे ही ये जैसे प्रीवियस जनरेशन में ये अंकल थे खसरो, इस जनरेशन में ये कजिन है लड़का बुरा, ठीक है, और अभी भी ये कंफ्यूजन है छोटे लड़के में कि ये घोड़ा किसका है, कहाँ से लेकर आए हो, कितने दिनों से लेकर आए हो. ठीक है, हालांकि बीच में हमें काफी इंफॉर्मेशन ये भी मिल रही है कि मुराद के फादर जो है वो जुरात थे, सीधे साधे थे वो,
लेकिन एक फनी स्टेटमेंट ये भी लिखा है नरेटर ने कि फादर सीधे साधे हो उसका मतलब ये नहीं है कि लड़का भी सीधा साधा ही होगा, क्योंकि फादर की वजह से उसका बॉडी जन्म लिया है लेकिन बॉडी में उसका फादर का स्पिरिट होगा ऐसा जरूरी नहीं है. सो ही इज ऑल्सो पॉइंटिंग आउट टू द पेट दैट बोथ द फादर एंड सन, यानी कि मुराद के फादर और जिसका नाम यहाँ पे लिखा है जुराद और मुराद, दोनों कॉन्ट्रास्टिंग क्वालिटी वाले इंसान. ठीक है, सो ऐसे गाते हुए ये सवारी कर रहे थे घोड़े के ऊपर. ओके, और बीच में फिर एक जगह ऐसी आई. ओके, कि वहां पे उसने अपने कजिन मुराद ने अपने कजिन आराम को बोला कि तुम नीचे उतर जाओ, अब मैं अकेले सवारी करूंगा. ऐसा मुराद बोलते हैं आराम को कि अब मैं अकेले सवारी करूंगा. राम को लगता है कि मैं भी अकेले सवारी करूंगा, लेकिन मुराद बताता है कि नहीं, तुम नहीं कर सकते, ये घोड़ा मेरे कहने में है, ये घोड़ा मेरे कंट्रोल में रहता है, मुझे मालूम है इसको किस तरह से कंट्रोल में रखना है. ठीक है, देयरफॉर आई कैन से दैट यू नो आई हैव अ वे विद अ हॉर्स, मैं इस घोड़े को जानता हूँ, इसको घोड़े को कंट्रोल करना मुझे आता है. छोटा बच्चा भी आर्गुमेंट करता है कि एनीवे यू हैव विद अ हॉर्स आई हैव हॉर्स, मुझे भी घोड़ा कंट्रोल में करने के आता है, इसलिए तुम अकेले सवारी करो लेकिन मुझे भी करने देना, ऐसा वो रिक्वेस्ट करता है. ठीक है, तो सामने मुराद बताता है फॉर द सेक ऑफ योर सेफ्टी लेट अस ऑल्सो गेट डाउन, अभी फिलहाल तुम्हारी सेफ्टी के लिए, क्योंकि मैं घोड़ा ये फास्ट में राइड करने वाला हूँ, इसलिए तुम अभी नीचे उतर जाओ. तो ऐसा करके उसको नीचे उतार देता है छोटे बच्चे को, और बाद में वो अकेले सवारी करता है. घोड़े के पेट में एक जोर से किक करता है, लात मारता है, घोड़ा जो है वो अपने हाइंड लेग्स पे खड़ा हो जाता है, जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हो पेज नंबर 4 के ऊपर, वहां पे एक पिक्चर दिखाया गया है कि जैसे ही मुराद घोड़े को लात मारता है, ये अपने हाइंड लेग्स यानी कि पीछे वाले दो पैर, उसको हाइंड लेग्स कहते हैं, खड़ा हो जाता है. ठीक है, शाउटिंग भी करता है और फिर बहुत मुश्किल से वो कंट्रोल में आता है, फिर वो दौड़ने लगता है, उसको दौड़ाता है मुराद उसको. ठीक है, और छोटा लड़का जो है नीचे खड़ा है, लेकिन उसको भी ये देखने में बहुत मजा आ जाता है कि ये पहली दफा उसने इतने करीब से अपनी नजर के सामने किसी घोड़े को इस तरह से स्पीड में दौड़ते हुए देखा. ओके, सो वहां पे फिर आगे चले गए, और बाद में इसकी भी बारी आई. अच्छा खासा डिस्क्रिप्शन उसमें दिया गया है कि घोड़ा किस तरह से कंट्रोल में रहता था, किस तरह से उसका बिहेवियर था, स्पेशली वाइल रनिंग एक्चुअली ऑन टू द ओपन फील्ड, हाउ द हॉर्स बिहेव्ड एंड हाउ इट फेल्ट, ओके, इन ऑर्डर टू कंट्रोल द हॉर्स. सो इवेंचुअली व्हेन देयर वाज अ टर्न ऑफ दिस स्मॉल चाइल्ड 9 इयर्स, राम का जब बारी आया तब उसने उसको भी बिठाया थोड़े समय राइड करने के बाद, जब मुराद ने बोला कि तुम भी अब इसमें बैठो. ओके, तो बैठा और उसने ये भी बताया कि मुझे तुम्हारी चिंता नहीं है, मुझे घोड़े की चिंता है. ओके, घोड़ा कहीं पे यहाँ से छिटक के भाग ना जाए, हमें ये देखना है. यहाँ पे उसने ये बताया भी है क्योंकि एक क्रेजी टाइप का लड़का है. सो ही इज सेइंग आई एम नॉट वरीड अबाउट यू, वी हैव गॉट टू गेट दैट हॉर्स, You go this way and I go this way. इसका मतलब ये होता है कि बीच में ऐसा एक इंसिडेंट हुआ था कि जिस तरह से छोटा लड़का घोड़े पर बैठ के गया था, तो 2-3 बार से गिरा दिया था राम को नीचे, फिर भी ये बैठता था, और एट लास्ट राम को नीचे गिराने के बाद एट लास्ट ये घोड़ा जो है वो कहीं पे भाग गया. ठीक है, तो अपने कजिन के गिर जाने की उसको चिंता नहीं है मुराद, वे बता रहा है कि आई एम नॉट वरीड अबाउट यू, वी हैव गॉट टू गेट दैट हॉर्स, जैसे भी हो हमें हॉर्स को ढूंढना पड़ेगा क्योंकि वो अब भाग गया है. ओके, इसलिए उसको बोलता है कि तुम इस तरफ जाओ, मैं इस तरफ जाता हूँ, इफ यू कम अपॉन हिम बी काइंडली आई विल बी नियर. ओके, अगर तुम्हें घोड़ा मिल जाए तो तुम उसको रोक के रखना, अच्छे से बिहेव करना, मैं थोड़ी देर में वहां पे आ जाऊं. ठीक है, तो इस तरह से दोनों ढूंढने लगते हैं, और एट लास्ट हाफ एन आवर की मेहनत के बाद घोड़ा उनको मिल जाता है.
ओके। और बाद में ये डिस्कशन होता है कि ऑब्वियसली ये दोनों लड़के तो सुबह 4 बजे से घूम फिर रहे थे और अब ये टाइम हो गया था, आसमान में उजाला भी हो गया था, एंड दे रियलाइज दैट द वर्ल्ड वुड हैव बीन वोकन अप नाउ। दुनिया जो है, आसपास के लोग जो है वो जाग गए होंगे, इसलिए क्या करें अब इस घोड़े का, कहाँ पे छुपा है, कहाँ पे उसको रखना है, इसका डिस्कशन होता है। लेकिन मुराद को मालूम है कि इसको कहाँ पे छुपाना है। ओके, तो उसने बताया कि एक जगह मुझे पता है, और बीच में ये भी पूछ लेता है छोटा लड़का वापस वही क्वेश्चन कि कितने टाइम से तुमने उसको चुराया है, यानी कितना टाइम से ये घोड़ा तुम चोरी करके लाए हो, कितने टाइम से ये तुम्हारे पास है। ठीक है, तो वापस मुराद इस क्वेश्चन को टाल देता है और छोटे लड़के को यही बताता है कि अगर तुम्हें कोई पूछे कि कब से तुम्हारे पास है ये घोड़ा, तो तुम्हें सिर्फ यही बताना है कि आज सुबह से, यानी कि आज सुबह से ही हम इस घोड़े के ऊपर राइडिंग कर रहे हैं, उसके पहले हमारे पास नहीं था। तो ऑब्वियसली दिस स्मॉल बॉय ऑफ 9 years वॉज नॉट एबल टू फाइंड आउट कि कितने टाइम से यह घोड़ा घुमा रहा है, यानी काफी टाइम से चोरी उसने किया होगा। ओके, तो बीच में ये भी आर्ग्यूमेंट हो जाती है कि लाइक तुम्हें पता नहीं हमारी कम्युनिटी ऑनेस्टी के लिए जानी जाती है और चोरी करना बहुत बड़ा पाप माना जाता है। तो मुराद आर्ग्यूमेंट कर देता है, सामने जवाब देता है कि किसने बोला कि हमने चोरी किया है, हम वापस दे देंगे उसके ओरिजिनल ओनर को। लड़का पूछता है आराम उसको कि कितने टाइम में वापस करेंगे, तो वो एक उसको रफ एस्टिमेट देता है कि विदिन 6 months, 6 महीने के अंदर अंदर हम डेफिनेटली इस घोड़े के ओरिजिनल ओनर के पास हम उसको छोड़ देंगे, तब तक हम राइड करेंगे। सो बेसिकली उसके कहने का यानी वो ये प्रूव करना चाहता है कि उसने घोड़ा चुराया नहीं है। ठीक है, सो उसने बेसिकली झूठ बोला था, लेकिन मुराद वॉज ट्राइंग टू कन्विंस द यंगर कज़न आराम कि जो कोई भी अगर कोई बाय चांस अगर हम पकड़े जाएं और कोई पूछे ये घोड़ा कब से तुम्हारे पास है, तो उनको यही बताना है कि आज सुबह से। ओके, सो दे डिसाइडेड टू हायर द हॉर्स। ओके, जो एक फार्मर का एक बार्न है, बार्न यानी कि ऐसी जगह होती है जहाँ पे क्रॉप्स, घास, फूस, कूड़ा, कचरा वगैरह सब रखा जाता है खेतों में, एक झोपड़ी जैसा स्ट्रक्चर होता है, फेटवेजियन का ये बार्न है, वहाँ पे एक्चुअली इस घोड़े को रखते हैं और वहाँ पे बहुत अच्छे से घोड़े को खिलाते पिलाते भी है, ओट्स और ड्राई एल्फाल्फा करके घोड़े के खाने की चीजें आती हैं, उसको खिला लेंगे। ओके, और उसके बाद ये दोनों लड़के घर पे आ जाते हैं। ओके, नाउ एन इंटरेस्टिंग इवेंट लाइक एक बनती है कि पहले तो ये दोनों लड़के जो है अंडरस्टैंडिंग इतना कर देते हैं कि जस्ट बाय चांस इन केस इफ इट इज फाउंड आउट बाय समबडी दैट द हॉर्स हैज स्टोलन एंड दीस टू बॉयज हैव द हॉर्स, देन बोथ द बॉयज हैव टू से टू दैट पर्सन दैट दे हैड that horse from that morning only. Okay, घर पे आए, ब्रेकफास्ट का टाइम था, तो ऑब्वियसली एट राम्स हाउस। ओके, राम के घर पे उस दोपहर को वो जो पागल अंकल जिसकी हम बात कर रहे थे खोसो, वो आए थे। ओके, कॉफी सिगरेट वगैरह पी रहे थे और he was sitting in the parlor sipping and smoking and remembering the old country. Then another, वो कॉफी वगैरह पी रहे थे, कैजुअली बैठे ही थे, उस वक्त दूसरे भी मेहमान आए राम के घर पे और उनका नाम जॉन बायरो था, जो कि एक फार्मर थे। ठीक है, और असीरियन थे, एक्चुअली वेस्टर्न एशियन कंट्री से कोई आए थे, यानी कि वो यूरोपियन नहीं थे, अकेले रह रहे थे। ठीक है, तो उनकी लैंग्वेज अलग थी, लेकिन इनके साथ रह के आर्मेनियन लैंग्वेज भी उनको आ गई थी, और उसको भी राम की मम्मी ने कॉफी सिगरेट वगैरह दिया, बट देन इवेंचुअली स्टार्टेड टॉकिंग टू अंकल खोसरो कि उसका घोड़ा चोरी हो गया है। ठीक है, और $60 में लिया था और बहुत अच्छा घोड़ा था और पता नहीं किसने चुराया, लेकिन चोरी हो गया, ऐसे दुख के साथ वो बताता है।
अंकल खुसरो वापस गुस्सा हो जाते हैं कि उसमें कोई बड़ा नुकसान नहीं, उसके ऊपर ध्यान मत दो, ठीक है, इट्स नॉट अ बिग लॉस, हमने हमारा वतन गवाया है, हमारी जमीनें गवाई हैं, हम गरीब हो गए हैं, इतना बड़ा लॉस सहने के बाद भी हम लोग अभी भी जिंदा रह रहे हो और तुम एक छोटे घोड़े की बात कर रहे हो, छोटे से इस पे इतना रो रहे हो, तो चुप हो जाओ। तो इसकी बात के ऊपर कोई ध्यान देता नहीं है, ओके? ये जॉन बायरो एक फार्मर है, उसका शौक है, एक के पास घोड़ा गाड़ी है, ठीक है, और उस घोड़ा गाड़ी के साथ, जिसको सारे कहते हैं इंग्लिश में, उसके साथ इस घोड़े को जोड़ के उन्होंने रखा था, ओके? सो ही वाज ग्रीविंग अबाउट द लॉस ऑफ दैट पर्टिकुलर व्हाइट हॉर्स व्हिच वाज वेरी वेरी ब्यूटीफुल। सो अंकल इरिटेट और शाउट करने लगते हैं, there is no harm, what is the loss of a horse, haven't you all lost the homeland, hamari ghar zameen hai sab humne gawai hai, and what is this crying over a horse, okay? To ye saab ne argument karte hain byron ke, that may be all right for you a city dweller to say, John Byron say, but what of my survey, theek hai, meri ghoda gaadi usko ghode ke bagair main kaise chalaunga, and what good is surrey without a horse? बहुत ही ब्यूटीफुल घोड़ा गाड़ी थी, घोड़ा नहीं है तो फिर वो घोड़ा गाड़ी भी कोई काम की नहीं है, लेकिन फिर भी ये अंकल गुस्से में ही उनको जवाब देते हैं वापस, पे नो अटेंशन टू इट, ओके, और बताते हैं कि घोड़ा नहीं है तो क्या हो गया, आई वॉक 10 miles टू गेट हियर, जॉन बायरो से सामने वो आर्ग्यूमेंट करते हैं जॉन बायरो वापिस, घोड़ा नहीं हुआ तो क्या मतलब है उसका, मैं 10 miles चल के आया, अगर घोड़ा गाड़ी मेरे पास होती, घोड़ा होता तो मुझे चलना नहीं पड़ता, 10 miles जाने के ऑब्वियसली बहुत होते हैं, 15-16 kilometers होता है, ठीक है, यू हैव लेग्स माय अंकल खुसरो शाउट, खुसरो ने बताया कि इसमें क्या हो गया, तुम्हारे पास पैर तो है, तुम चल के आए, तो पैरों की वजह से चल के आए तो तुम्हें शुक्र मनाना चाहिए, ओके, इन्हें जॉन बायर बोलता है कि मेरे पैर अभी दर्द कर रहे हैं, माय लेफ्ट लेग पेन्स मी, तो इस तरह से लाइक पैसों की बात करता है, $60 में घोड़ा खरीदा था, एट लास्ट अंकल इतना गुस्सा हो जाते हैं कि मैं पैसों के ऊपर थूकता हूँ, ठीक है, अब ये सारी बकवास तुम बंद करो, ठीक है, और ऐसा बोल के अंकल खुसरो गुस्सा होके दरवाजा मटकते हुए चले जाते हैं वहां से, ओके, लेकिन फिर आराम की मदर जो है वो इस विजिटर को समझा देती है कि वो गुस्से में जरूर रहते हैं अंकल खुसरो, लेकिन दिल के बहुत ही भोले भाले हैं, और क्योंकि वो होम सिक रहते हैं, अकेले रहते हैं इस बच्चे के साथ ही, और इसलिए गुस्से में रहते हैं, सो ओके, नाउ मूविंग ऑन विद द स्टोरी, बेसिकली यहाँ पे एक चीज प्रूफ हो जाती है कि ये घोड़ा, यहाँ पे आराम को पता चलता है कि जॉन बायरो का ये घोड़ा था, और वही बात वो मुराद के पास जाकर बताता है, ठीक है, कि तुमने जो घोड़ा चुराया है वही इंसान आज हमारे घर पे आए थे, जॉन बायरो नाम का फार्मर है, और अपने घोड़े को खोने का उसको बहुत ही दुख है, सो लाइक एक्चुअली ये बात तय हो जाती है कि किसका घोड़ा है, सो both the boys were kind of sitting under a peach tree trying to repair the, बीच में एक पक्षी वगैरह जो है वो इंजर्ड हो जाता है, उसको ठीक करते हुए ये सारी बातें होती है, ओके, सो आफ्टर दैट towards the end of the story we find के यहाँ पे ऐसा तय हो जाता है कि कभी ना कभी हम जॉन बायरो को घोड़ा वापस लौटाना होगा, क्योंकि ऑनेस्टी को तो हमें मेंटेन करना ही है, सो एक दूसरा इंसिडेंट ये बनता है कि जहाँ पे ये दोनों लड़के जो हैं घोड़े को लेकर जा रहे होते हैं, एंड ऑल ऑफ अ सडन जॉन बायरो केम अक्रॉस देम, जॉन बायरो के सामने आ जाता है, ठीक है, घोड़ा दोनों लड़कों के पास है, एंड एट दैट टाइम जॉन बायरो बिकेम एक्सट्रीमली सस्पिशियस ऑफ दिस बॉय, फर्स्टली ही क्लोजली ऑब्जर्व द हॉर्स, वही घोड़ा, वही, यहां तक कि वही उसके दांत, वही कलर, उसकी आंखें वगैरह सारी चीजें ऑब्जर्व कर लेता है, उसको पता है कि वही घोड़ा है,
But at the same time, he was also thinking about the kind of level of honesty these two boys and that entire community has maintained. वो बताता भी है लड़के को कि basically मेरा एक घोड़ा चोरी हो गया है और बिल्कुल वैसा ही था जैसा तुम्हारे पास है। और अगर मैं तुम्हारे पेरेंट्स को नहीं जानता होता, क्योंकि बहुत ऑनेस्टी के लिए जाने जाते हैं, तो मैं यही मान लेता कि ये मेरा ही घोड़ा है और तुम लोगों ने उसको चुराया है। ठीक है, सो उसको अंदर से तो डीप विद इन ही नोज इट वेरी वेल दैट इट वॉज हिज हॉर्स ओनली। ओके, लेकिन फिर एक कंफ्यूजन ये भी है कि इतना ऑनेस्ट कम्युनिटी के ये दोनों लड़के और वो भी छोटे हैं, अभी तो 13 और 9 साल है, तो चोरी कैसे कर सकते। तो स्टीलिंग हॉर्स वाज अ काइंड ऑफ अ फार फेच्ड थिंग फॉर दीज टू बॉयज, इसलिए वो ऐसी हिम्मत नहीं जुटा पाता है जॉन बायर, ठीक है, कि उनके ऊपर चोरी का इल्जाम लगाया। ठीक है, सो उनके जाने के बाद ये दोनों लड़कों के बीच में वापिस बात होती है कि किस तरह से अब करना है, ये घोड़े को किस तरह से ठिकाने लगाना है। सो म्यूचुअली दे एक्सेप्टेड द फैक्ट दैट इट वाज अ स्टीलिंग एंड एज फार एज राइडिंग द हॉर्स वाज कंसर्न्ड दे थॉरली एंजॉयड इट। ठीक है, इसलिए अर्ली ऑन द फॉलोइंग मॉर्निंग, ये इंसिडेंट होने के दूसरे ही सुबह, ठीक है, वो चुपचाप किसी को ना पता चले वैसे घुरा ये घोड़े को जॉन बायरन, ठीक है, वहां के उसे फार्म हाउस में रख के आ जाता है। ठीक है, आफ्टर सम टाइम जॉन बायरन केम टू नो अबाउट द रिकवरी ऑफ हिज हॉर्स, खुश हो जाता, उसको घोड़ा अपना वापस मिल गया। ठीक है, उसी दिन रैप के घर पे वापस जब खसरो अंकल खसरो भी मौजूद होते हैं, उसी वक्त जॉन बायरो भी आते हैं, इस बार वो घोड़ा गाड़ी लेकर आते हैं। ठीक है, तो खुश होते हैं इस बार और बताते हैं दोनों को, अंकल को भी और नरेटर की मदर जो होती है उसको भी बताते हैं कि यही घोड़ा जिसकी मैं बात कर रहा था जो हो गया था मेरा, ठीक है, वो अब मुझे वापस मिल गया और मैं उस पर खुश हूँ। तो इस बार भी अंकल खसरो गुस्सा होते हैं, I do not know what to think, he say the horse is stronger than ever. Okay, अंकल खुश है कि जो भी है चोरी जिसने भी किया उससे मुझे कोई फरियाद नहीं है। ठीक है, क्योंकि घोड़ा मुझे पहले से भी अच्छी हालत में वापस मिला है, ओके, उसको अच्छी तरह से खिलाया पिलाया गया है, उसको कोई इंजरी नहीं हुआ है, कोई नुकसान नहीं हुआ, बल्कि लेने वाले ने उसको बहुत अच्छा ध्यान उसका रखा है, अच्छी खुराक उसको दी है और बहुत ज्यादा अच्छा हेल्दी अब दिख रहा है। ये सारी बात पे वापस अंकल खसरो गुस्सा हो जाते हैं कि ही वाज जस्ट एग्जैक्टली इन द सेम वे एज ही वाज सिटिंग इन द पार्लर ऑन द प्रीवियस ओकेजन, ही बिकेम इरिटेटेड एंड शाउटेड, क्वाइट मैन क्वाइट, योर हॉर्स इज बीन रिटर्न्ड, पे नो अटेंशन टू इट। ठीक है, चुप हो जाओ भाई, चुप हो जाओ तुम, और एट लास्ट अब तो तुम्हारा घोड़ा वापस आ गया है ना, तो अब उसके ऊपर कोई ध्यान मत दो, ये सारी छोटी छोटी बातें होती है उस पर कोई ध्यान मत दो। तो इसमें भी गुस्सा हो जाते हैं, घोड़ा चोरी हो गया था उस रात पे भी गुस्सा हो गए थे, घोड़ा वापस मिल गया उसके ऊपर भी गुस्सा हो गए हैं अंकल खसरो। और उसी नोट के साथ, उसी डायलॉग के साथ स्टोरी में हमारा खत्म हो जाता है यहाँ पे। ओके, सो इन ऑर्डर टू थरली एंजॉय द स्टोरी, ओके, you need to read the story for at least I would say 2 times, do baar aapko ye story padhna padega, halanki maine summarization kiya hai, word to word maine story nahi padha hai, so in case after reading the story twice, in case if you find any trouble in order to understand a few vocabulary or any paragraph or any passage or any sentence, you might come back to me to raise your doubts, okay. As far as the exercise part of the story is concerned, Camp Publication would be the most ideal book for you to follow to write the question answers in your fair notebook. Okay, तो यहाँ पे हमारा ये lesson खत्म होता है, उसके साथ हमारा ये video lecture भी खत्म होता है। Thank you very much for your time. Have a great day. Bye bye.